क्या खिलाएं या फिर ऐसा क्या करें जिससे कि वो बहुत अच्छी ब्रीडिंग करें, बहुत सारे अंडे दें और बहुत सारे सारे उनमें से बच्चे निकले दोस्तों। तो आज पूरा वीडियो आप देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि आप कहां पर गलती कर रहे हैं दोस्तों। एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका का फॉर्मूला बताने वाला हूं जिसको खिलाने के बाद आपके बजीज पैरोट बहुत अच्छी ब्रीडिंग करेंगे और बहुत सारे अंडे भी देंगे दोस्तों। तो करना क्या है, सबसे पहले तो जो मैं हमेशा कहता हूँ कि आपको सबसे पहले अपने बजीज को मटकी प्रोवाइड करके उन्हें प्राइवेसी दे देनी है। मतलब कि आपको उन्हें ज़्यादा परेशान नहीं करना है, उन्हें बार बार नहीं देखना है। ये तो एक चीज़ हो गई। खिलाना क्या है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। अपने बजीज पैरोट के पिंजरे को ढांक कर एक कोने में रख देना है। उन्हें बस एक ही टाइम दाना देना है, एक ही टाइम उन्हें आप जो है पानी देना है।